अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस साल 2020 का नया स्वारम जो है, हम जो पुश्तों में सेल के थे वो निकल गए और आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत बड़ा सेल है। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये किस तरीके से हम उतारते हैं, बॉक्स में कैसे डालते हैं, तो इंशाल्लाह इसके वीडियो में फुल जो डिटेल वीडियो है वो इस चैनल पर हनी बी एफ पर अपलोड करूँगा। अगर आपने देखना है तो आप हमारा चैनल हनी बी एफ विज़िट कर सकते हैं कि ये किस तरीके से हम उतार रहे हैं और किस तरीके से बॉक्स में डाल रहे हैं और क्या क्या एहतियाती तदाबीर इसमें हैं। तो दोस्तों, इंशाल्लाह इस चैनल पर अपलोड करेंगे। आप अगर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ विज़िट कर लें हमारा चैनल। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।